दिल को गम की बीमारी लगाई, टूटने की आवाज ये आई, टूटने दिल की आवाज आई। दिल को गम की बीमारी लगाई, टूटने दिल की आवाज आई, टूटने दिल की आवाज आई। सपना शास्त्री जी की आवाज में गजल डीके स्टूडियो मरेना के माध्यम से। बातें इतना बता दे मुझे यार, थोड़ा मिला क्या तुझे, ओ बातें इतनी बता दे मुझे, प्यार थोड़ा मिला क्या तुझे, क्या चाहत में तेरी ये आई, टूटने की आवाज आई, टूटने की ये आवाज आई। ढोलक पर संगति कर रहे हैं रत्ना भैया और सिमटा पर संगति कर रही हैं वीरेंद्र सिंह भैया जी। दिल को गम की बीमारी लगाई, टूटने दिल की आवाज आई, टूटने दिल की आवाज आई। मैंने तुझसे सनम की वफा, तू निकली सनम बेवफा, मैंने तुमसे की थी वफा, तू निकली सनम बेवफा, बनके गद्दार दिल में तू आई, टूटने दिल की आवाज आई, टूटने दिल की आवाज आई। दिल पे खंजर क्यों मारा सनम, मुझको गैरा दिया है जो तुम, हो दिल पे खंजर क्यों मारा सनम, मुझको गैरा दिया है जब, अब आ